हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे, स्वस्थ होंगे और हमारी वीडियोस का इंतजार कर रहे होंगे। तो मैं आपके लिए लेकर आ गई हूँ बहुत ही बेहतरीन कलेक्शन बोट नेक के लिए। आजकल फ्रंट नेक बहुत ज़्यादा डीप कम ही यूज करते हैं, पहनना पसंद करते हैं, तो इसलिए बोट नेक का ये कलेक्शन आपको बेहद पसंद आने वाला है और सभी डिज़ाइंस बहुत ही ट्रेंडिंग है। साथ ही आज आपके लिए हमने हर एक नेक डिज़ाइन में एक नंबर लिख दिया है, तो इसीलिए आपको जो भी नेक पसंद आए उसका नंबर आप हमें कमेंट में बताएं। जो भी नंबर हमारे पास ज़्यादा बार आएगा उसी का हम आपको ट्यूटोरियल बनाकर भी ज़रूर बताएंगे। तो चलिए वीडियो को देखिएगा लास्ट तक। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाय बाय।